नितिन गडकरी की वजह से मेघालय का एक शहर दुनिया का सबसे बड़ा पोल्यूटेड टाउन बन गया है, लेकिन राहुल गांधी या विपक्ष का कोई भी नेता इस पर कोई सवाल नहीं उठा रहा। मेघालय के बर्निहट टाउन में 2 साल के अंदर रेस्पिरेटरी केसेस लगभग डबल हो गए हैं। आंकड़ा 2082 से बढ़कर 3681, 90% मरीज खांसी और सांस लेकर तकलीफ को लेकर के जूझ रहे हैं। यही वो एरिया है जहाँ पर एथेनॉल फैक्ट्रीज लगाई गई है और गडकरी पिछले 10 साल से एथेनॉल को अग्रेसिवली प्रमोट कर रहे हैं। अब एथेनॉल को बनाने के लिए शुगर मिल का भारी मात्रा में उपयोग होता है। फिर राहुल गांधी या विपक्ष का कोई भी नेता इस पर सवाल नहीं उठाता, क्योंकि शुगर मिल और एथेनॉल बिजनेस में लगभग हर पार्टी शामिल है। अब जब सारे पार्टी को यहाँ से इतना फायदा हो रहा है तो कोई सवाल क्यों ही उठाएगा।